मौसम विभाग ताजा अपडेट। देश के इन क्षेत्रों में शीतलहर के साथ बारिश का अलर्ट। दोस्तों स्वागत है आपका नमस्ते इंडिया न्यूज़ में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात करें मौसम विभाग के ताजा अपडेट की, तो क्या अपडेट है चलिए जान लेते हैं। यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे कि अपडेट रहे आप देश की सभी कैटेगरी की अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। दोस्तों एक पश्चिमी विक्षोभ जम्मू कश्मीर के पास पहुंच गया है और इसका प्रभाव उत्तर भारत के पर्वतीय राज्यों पर दिखाई देने लगा है। छत्तीसगढ़ और उससे सटे भागों पर विपरीत चक्रवातियों का क्षेत्र बना हुआ है और अरब सागर के उत्तर पूर्वी भागों से दक्षिण पूर्वी राजस्थान तक एक तरफ रेखा दिखाई दे रही है। पूर्वोत्तर भारत के राज्यों पर एक चक्रवातियों का क्षेत्र दिखाई दे रहा है। बीते 24 घंटों के दौरान तटीय तमिलनाडु, केरल और दक्षिण आंध्र प्रदेश में गरज के साथ बारिश हुई है और अरुणाचल प्रदेश और पूर्वी असम में भी कुछ स्थानों पर हल्की बारिश दर्ज की गई। जम्मू और कश्मीर के ऊपरी इलाकों में बारिश के साथ बर्फबारी हुई है और पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान, पश्चिम उत्तर प्रदेश के कोल्ड डे की स्थिति बनी हुई है। साथ ही हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड की पहाड़ियों पर शीतलहर का प्रकोप जारी है। वहीं राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में तापमान में गिरावट दर्ज की गई और हिमाचल प्रदेश के अधिकांश भागों में गुरुवार को बादल छाए रहे और मौसम सूखा रहा। लाहौल स्पीति के प्रशासनिक केंद्र केलांग में न्यूनतम तापमान 0 से 12 डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया और यह राज्य में सबसे ठंडा दिन दर्ज हुआ। इस प्रकार से है मौसमी अपडेट। लेकिन दोस्तों अभी शीतलहर और ठंड का प्रकोप जारी रहेगा, तो वीडियो को शेयर करें अपने व्हाट्सएप, फेसबुक पर, ताकि सब लोग जान सके लेटेस्ट अपडेट को, वह रह सके देश की सभी कैटेगरी खबरों से अपडेट, वह रह सके सावधान एवं सतर्क।